सैतमा, अब मैं तुम्हारे साथ साथ तुम्हारे चेले का भी गर्दन उड़ा दूंगा। इतना गुस्सा? इसके यहाँ खड़े होने से मैं ये महसूस कर सकती हूँ कि इसके पास लड़ने की एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तकनीक है। यह आदमी मुझे ठीक नहीं लग रहा। मास्टर, ये बंदा हमारा पीछा करते करते हमारे घर तक पहुँच गया। अब मैं इस दुनिया से इसका नामो निशान मिटा दूंगा। बोल भी कौन रहा है जो मुझे अभी तक छू नहीं पाया? तू अभी भी मुझसे लड़ना चाहता है जबकि तूने अपना पूरा पैतरा आजमा लिया। अगर मैं वो दिखा दूं जो मैंने पाया है तो तू मेरे सामने टिक भी नहीं सकता। एक्सीलरेट। लगता है जेनोस पहले से ज्यादा फास्ट हो गया है। न्यू अपग्रेड्स, हाँ? मैं तो इन्हें देख भी नहीं सकती। ये बार बार मेरे पीछे क्यों छुप रहा है? इस लौंडे को लग रहा है कि ये मुझसे ज्यादा फास्ट है। ओह सॉरी, गलती से तेरा चोटी मेरे हाथ में आ गया। अबे साले, ये तूने क्या किया?